السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھ لیجئے اللہ تبارک و تعالی ہمارے درود شریف پڑھنے کو قبول فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں موت تک کثرت سے ادب سے عظمت سے اور اس استحضار کے ساتھ کہ میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے اللہ ہمیں درود شریف پڑھتے رہنے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے بزرگان محترم معزز علماء کرام عزیز نوجوانوں اور میری محترم دینی ماؤں اور بہنوں سب سے پہلے تو یہ بات بتا دوں کہ آج 10-15 منٹ کے قریب جو بیان لیٹ شروع ہوا اس کی وجہ یہ رہی کہ مکسلر ڈیلیٹ ہو گیا تھا پتہ نہیں وہ کیسے تو ابھی ڈاؤن لوڈ کیا اور ابھی سب کام ہوا خیر اللہ کی مرضی اللہ کے چاہے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا اس کے چاہے بغیر تو درخت کا پتا حرکت بھی نہیں کر سکتا اتنی دیر آپ انتظار کرتے رہے اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں عاشق رسول بنائے میں بزرگان محترم اور عزیز نوجوانوں جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ شعبان کا مہینہ اب ایک دم ختم ہونے کو ہے اور رمضان میں چند ہی گھڑیاں باقی ہیں کچھ لمحے باقی ہیں بہت ہی کم وقت باقی ہے رمضان شروع ہونے والا ہے تو سب سے پہلے تو ہمیں اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ آپ ہمیں خیر و عافیت سے رمضان تک پہنچا دیجئے اس کی دعا ہم لگاتار کرتے رہیں بار بار کرتے رہیں شعبان کے گزرنے کا افسوس بھی ہو کہ جیسا گزارنا چاہیے ویسا نہ گزار سکا اور اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ جو عبادتیں ہوئی وہ محض آپ کے فضل و کرم سے ہوئی اس میں میرا کوئی کمال نہیں اس میں میری کوئی طاقت نہیں یہ جو کچھ عبادتیں شعبان میں ہوئی وہ آپ کے فضل سے ہوئی آپ کے چاہنے سے ہوئی آپ کی نظر کرم کی وجہ سے ہوئی میرے مالک آپ ان عبادتوں کو قبول فرما لیجئے یہ جو میں نے ٹوٹی فوٹی عبادت کی آپ اسے قبول فرما لیجئے میں آپ کی عبادت کا حق تو ادا نہیں کر سکا ارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اللہ اکبر کبیرہ حضرت نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی 40 سال تک کیا قربانی اور کیسی اللہ کی محبت اور کیسا اللہ کا عشق اور پوری رات کتنا مطالعہ کرتے ہوں گے کتنا قرآن پڑھتے ہوں گے کتنی نمازیں پڑھتے ہوں گے اور ساری رات کیسے جاگ کے انہوں نے گزاری ہوگی اور کتنی بڑی اور زبردست آخرت کی تیاری کی ہوگی جب 40 سال تک عشاء کی نماز کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی پھر آپ جو ہیں حرم شریف میں تشریف لے گئے تقریباً
करीबन मकाम इब्राहिम के पास आपने दो रकात पढ़ी और वो दो रकात में पूरा कुरान शरीफ पढ़ा और उसके बाद आपने दुआ के लिए हाथ उठाया और फरमाया, जिसका खुलासा ये था कि मेरे मालिक आपकी इबादत का जो हक था वो मैं हक अदा न कर सका। अल्लाह अकबर कबीरा। तो हमारे अकाबरीन में से जो 40-40 साल तक जिन्होंने इतनी बड़े पैमाने पर कुर्बानी दी हो, जब वो ये कहते हो कि अल्लाह जी मैं आपकी इबादत का हक अदा नहीं कर सका, तो मैं और आप कहां ये कह सकते हैं कि भाई हमने तो इबादत का हक अदा कर दिया। ना ना ना, हमें चाहिए कि हम इबादत करते रहें। देखो, बंदे को जो है ना बंदगी अच्छी लगती है। यूं फरमाया कि बंदगी से हमें तो मतलब है, हम सवाब व अजाब क्या जाने। किसमें कितना सवाब मिलता है, इश्क वाले हिसाब क्या जाने। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह ताला हमें भी अपने आशिकों जैसा रमजान गुजारने की तौफीक अता फरमाए। ये दुआ जरूर करें, अभी भी करें, पूरा रमजान करें, सहरी के वक्त करें, इफ्तारी के वक्त करें, और अगर अल्लाह के आशिकों जैसा रमजान गुजारने का मौका मिल गया तो इंशाअल्लाह तकवा मिल जाएगा, और तकवा मिलेगा तो अल्लाह का कुर्ब मिल जाएगा, और अल्लाह मिल जाएगा तो सब मिल जाएगा। जिसको रब मिल गया उसको सब मिल गया। तो अल्लाह मिला तो फरमाया सब कुछ मिला, और अल्लाह न मिला तो फरमाया कुछ न मिला। इसलिए हम अल्लाह ताला से अपनी दुआ को जो है जारी रखें। जितनी दुआ करेंगे इतना ताल्लुक मजबूत होता जाएगा, हमें अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा। दुआ वाले कहां से कहां पहुंच जाते हैं, आप अल्लाह वालों को देखो, उनका दुआओं का बड़ा एहतमाम होता है। हम दुआ को मामूली ना समझे। हमारे यहाँ अजीब हाल है, जो दुआ करने वाले वो तो माशाल्लाह करते ही जा रहे हैं, और जो न करने वाले उनको तो हाथ उठाने की तौफीक ही नहीं होती, हाथ उठाने की तौफीक ही नहीं होती। वो हाथ भी उठाएंगे तो 30 सेकंड के लिए, 40 सेकंड के लिए, एक मिनट, डेढ़ मिनट, और दोस्तों के साथ बैठेंगे, घर वालों के साथ मजलिस लगाएंगे तो 2 घंटे 3 घंटे, फोन पे बात करेंगे तो 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट, और दुआ में अल्लाह से मुनाजात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं कितनी देर, 30 सेकंड 40 सेकंड। क्या बात है। फरमाया कि अल्लाह के साथ वो ताल्लुक नहीं, अल्लाह के साथ वो इश्क नहीं, अल्लाह को वक्त दिया नहीं। जैसा अल्लाह को याद करना चाहिए वैसा अल्लाह को याद किया नहीं, जैसी अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए वैसी अल्लाह से मोहब्बत की नहीं। घर वालों को पहचाना, दोस्तों को पहचाना, बिजनेस को समझा और व्यापारियों को पहचाना, अल्लाह को नहीं पहचान पाया। अरे मेरे अजीजो, हमें जो है इसकी कोशिश करनी चाहिए कि हम दुआ में अपने औकात को बढ़ाएं। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि हम लोग दुआ में अपने औकात को बढ़ाएंगे। तो एक बात जो गुज़िश्ता कल का टॉपिक था वो ये है, हम उसको सबसे पहले तय कर लें और नियत करें कि इंशाल्लाह रमजान में कम से कम हम रोजाना आधा घंटा दुआ करेंगे। 15 मिनट सहरी के वक्त, 15 मिनट जो है इफ्तारी से पहले हम अल्लाह को मनाएं और एक दुआ जरूर करें। अल्लाह जी मैं आपके आशिकों जैसा रमजान गुजारना चाहता हूं, अल्लाह मैं अच्छा रोजा रखना चाहता हूं। अच्छा, ये अच्छे रोजे का क्या मतलब है? फरमाया कि रोजा भी हो और दूसरी तरफ हम गुनाहों से बच भी रहे हो। एक तरफ रोजा है, एक तरफ आंख गलत देख रही, जुबान से गलत बोल रहा, हाथ से गलत काम कर रहा, का हम ऐसा ना करें। रोजा तो रखना ही रखना है, लेकिन अच्छा रोजा रखें कि हम जो हैं आंखों का गलत इस्तेमाल न करें। एक बात याद रखिएगा, ये आंख अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। ये जो हम आंखों से देख रहे हैं ना, इसको मामूली ना समझो। जरा उनको पूछो जिनके पास आंखें नहीं है, वो बताएंगे कि ये आंखें अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला हमें आंखों की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। मैं कितने ऐसे लोगों से मिला जिनकी बिनाई नहीं, जिन्हें नजर नहीं आता, और वो जो है दुआ कराते हैं कि आप दुआ कर दीजिए कि अल्लाह हमें देखने वाला बना दे, अल्लाह हमें बिनाई अता फरमा दे। और अल्लाह ताला हमें आंखों की, जो अल्लाह ताला ने ये आंख की नेमत दी है, इतनी बड़ी नेमत है, जरा आंखें बंद करो,
कुछ नजर आता है क्या? आंखों को बंद रखो और सोचो, अगर हकीकत में अल्लाह ने यह आंख की नेमत न दी होती तो क्या करते? क्या अपना घर देख सकते हैं? क्या अपने मां बाप को देख सकते हैं? मां बाप को आवाज से तो जानते, मां बाप को देख नहीं सकते। जिस इलाके में रहते उस इलाके को नहीं देख सकते। अरे मक्का जाते तो न बैतुल्ला को देख सकते और मदीना मुनव्वरा जाते तो न रोजे रसूल को देख सकते। जन्नतुल बकी नहीं देख सकते, उहुद का पहाड़ नहीं देख सकते। ज़ियारत करने वाला ज़ियारत करा रहा होता कि ये देखो मस्जिद कुबा आ रही है, ये देखो मस्जिद क़िबलतैन आ रही है, ये देखो सामने हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाहु अन्हु का बागीचा आ रहा है, ये देखो मस्जिद जुमा आ रही है, ये देखो मस्जिद ग़मामा आ रही है, और ये देखो कि ये कुआं है और इसमें से हमारे नबी अलैहिस्सलाम के लिए पानी आता था, और मुख्तलिफ जो है वो ज़ियारतें और जबरदस्त सब लोग ज़ियारत कर रहे होते, हम नहीं देख पाते। अभी हमारी आंखें बंद है, क्या हमें नजर आता है? अब आंखें खोलो और दिल की भी आंखें खोलो और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो और तय करो कि इंशाल्लाह आंखों का गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे। इन आंखों से तो अल्लाह को देखना है, इन आंखों से तो अल्लाह को देखना है। दुनिया में अगर गलत देखते रहेंगे अल्लाह को हम कैसे देख सकेंगे? अपने आप से पूछें, जिस आंख से अल्लाह को देखना है उसी आंख से हम दुनिया में गलत देखें। अरे इन आंखों की हिफाजत करो, आंखों की हिफाजत बहुत बड़ी चीज है। जब इंसान बदनजरी से बचता है अल्लाह उसको ईमान की हलावत अता फरमाते, ईमान का मजा अता फरमाते। खानों का मजा हमें पता है ना, ड्राई फ्रूट का मजा पता है, फल फ्रूट का मजा पता है, और मुख्तलिफ किस्म के खाने, और अभी तो माशाल्लाह करीब इफ्तारी का दस्तरखान लगने वाला है सबके घरों में, तो ये सब चीजों के मजा हमें पता है, शरबत का मजा हमें पता है, तो ईमान का भी मजा है। फरमाया कि जो अपनी नजर की हिफाजत करता है, बदनजरी से बचता है, अल्लाह उसको ईमान की हलावत अता फरमाते हैं। आज तक तो नजरें उठाने का मजा चखा, अब हमें चाहिए कि हम नजरें झुकाने का मजा चख करके देखें। नजरों की हिफाजत बहुत बड़ी नेमत, आंखों की हिफाजत। याद रखना ये आंख कैमरा है और दिल मेमोरी कार्ड है। इंसान जैसा आंख से देखता है वैसा अक्स दिल के अंदर आता है, वैसे ख्यालात आते हैं। इसलिए आम तौर पर जो गुनाहों की इब्तिदा होती है वो आंखों से होती है। आंखों की हिफाजत करें, नीची नजर से चले, और जो है किसी नामहरम पर हमारी अचानक नजर भी ना पड़े, उसके बुरके पर भी नजर ना पड़े, ऐसी कोशिश करें, काबिले रश्क जिंदगी गुजारे। इन आंखों से तो हमें अल्लाह को देखना है इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो अल्लाह हमें अपना दीदार कराएंगे और हम जन्नत में जाएंगे तो इंशाअल्लाह बहुत औकात ऐसे आएंगे कि अल्लाह ताला हमें अपना दीदार कराएंगे। अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, और वो खुश नसीब लोग जो बार बार अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह हमें उन खुश नसीबों में शामिल फरमाए। तो आंखों की हिफाजत कीजिए। आज तक जो गलती हो गई हो अल्लाह से माफी मांगे, तौबा करें और तय करें कि मुझे आंख का गलत इस्तेमाल नहीं करना। जरा उन लोगों से मिले जिन बेचारों की आंख नहीं है। एक चचा हमारे यहां, उनको एक आंख से नजर नहीं आता। मेरे से मुलाकात हुई, कहने लगे बेटा जिंदगी गुजारने का 50% मजा कम हो गया। ये लेफ्ट तरफ क्या हो रहा है मुझे कुछ नहीं मालूम, दिखता ही नहीं मुझे, एक आंख से दिखता है। उनकी बातों को सुन के एहसास हुआ कि अल्लाह ताला ने हमें दोनों आंखें दी हैं, फिर भी हमारी नाकदरी, हमें एहसास ही नहीं, और हम इस पर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के लिए तैयारी नहीं। कहां वो लोग जो कभी कभार अपनी आंखों को याद करके अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हो कि मेरे मालिक आपका एहसान है, अल्लाह आपका करम है कि आपने मुझे सही सालिम आंखें अता फरमाई। एक बुजुर्ग के पास एक नौजवान शख्स आया, 17 साल की उम्र,
हजरत वो हाफिज कुरान था, हजरत मेरे लिए दुआ कर दीजिए। हजरत समझे, हजरत ने अजराह मजाक फरमाया, चूंकि 17 साल की उम्र भी थी और हाफिज कुरान भी हो चुके थे, तो हजरत ने मजाक के तौर पर फरमाया कि शादी की दुआ कर दो। शादी की दुआ करवाने आए? उसकी आंख में आंसू आ गए, कहने लगा हजरत 17 साल की उम्र हुई, हाफिज कुरान भी अल्लाह ने बना दिया, लेकिन मैं अभी तक अपने मां बाप को नहीं देख सका, अपनी मां को नहीं देख सका। अम्मी को आवाज से, वो लोग अम्मी को मां को आवाज से जानते हैं, हमने अपने मां बाप को देखा, ये कितनी बड़ी नेमत है। कितने ऐसे हैं जिनके मां बाप चले गए, उन्हें चाहिए इसाले सवाब करें, और कितने हैं जिनके मां बाप मौजूद है, कितना बड़ा सवाब है, मोहब्बत की नजर से देखते जाएं, बड़ा सवाब लेते जाएं। अगर मां बाप खुश हमसे तो हमारा अल्लाह भी हमसे खुश, और अगर हमारे मां बाप हमसे नाराज तो हमारा अल्लाह भी हमसे नाराज। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि आंखें जो हैं ये अल्लाह की एक बहुत ही बड़ी अजीब और गरीब नेमत है। अल्लाह ताला हमें इस नेमत की कदरदानी की तौफीक और सआदत अता फरमाए। तकरीबन 2 साल पहले अल्हम्दुलिल्लाह इस आजिज का बांग्लादेश का सफर हुआ। एक मुफ्ती साहब का माशाल्लाह बड़ा मदरसा था, वो हमें अपने मदरसे में ले गए। असर की नमाज पहले मुझे बात करनी थी तलबा में, असर से पहले वो एक क्लास में ले गए। जब मैं मुफ्ती साहब के साथ क्लास में गया, मैंने देखा बच्चे एक अलग तरतीब से बैठे हुए हैं, उस्ताद भी एक अजीब अंदाज से बैठे हुए हैं। वैसे छुट्टी हो चुकी थी, मुझे बहुत थोड़ा सा अफसोस हुआ कि हमारे यहां हिंदुस्तान में हमने देखा कि माशाल्लाह बच्चे थोड़े जो हैं बहुत सलीके से बैठते हैं। इतने में मोहतमिम साहब ने कुछ बात कही कि भाई जो जो पढ़ते हो वो ले लो। तो बच्चे उठे, कोई कुरान शरीफ लेने जा रहा है, कोई तालीम इस्लाम ले रहा है, कोई अपना कायदा ले रहा है। मैंने देखा कोई इससे टकरा रहा है, कोई उससे टकरा रहा है, तो क्या बात है? तो मोहतमिम साहब ने फरमाया कि मौलाना ये 50 तलबा है, ये 50-50 नाबीना है, और ये इनके उस्ताद हैं, ये भी नाबीना है। ओ हो, हमारे साथ एक वेस्ट बंगाल के ताजर थे, उनकी आंख में तो आंसू आ गए, वो तो रोने लगे सारी दास्तान देखकर, सारा मंजर देखकर। हम खड़े हुए क्लास में, हम 3-4 लोग, और उन्हें देख रहे हैं बच्चों को, 50-50 बच्चे नाबीना, उस्ताद भी नाबीना। उस वक्त एहसास हुआ कि आंख अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, कितनी बड़ी नेमत है। आज हमारे यहां लाखों में कोई एक हमें नाबीना नजर आता है, बल्कि करोड़ों में एक नजर आता है, इसलिए हमें इसका एहसास नहीं कि आंख अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। एकाश अगर आप वो मंजर देखते तो आपको पता चलता। फिर उसके बाद मोहतमिम साहब ने कुरान शरीफ खोला, तो मैंने देखा अंदर तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा कुरान शरीफ में कि कुछ लिखा हुआ हो। एक तो सफेद कागज और सफेद डॉट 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 पड़े हुए थे। मोहतमिम साहब ने कहा यहां से पढ़ो, उंगली रखी उसकी, उसने उंगली हिलाई और इतना शानदार अल्लाह का कुरान पढ़ा। ओ हो, मैं आपको क्या बताऊं, उस वक्त एहसास हुआ कि आंखें ना हो और इल्म की तलब हो, अच्छा कुरान पढ़ने की तलब हो तो आंखें ना हो, फिर भी इंसान इतना शानदार तजवीद के साथ कुरान पढ़ सकता है, और आंखें हो और तलब ना हो तो फिर इंसान देखने के बावजूद अच्छी तरह कुरान नहीं पढ़ सकता। कितनी बड़ी नाकदरी की बात है, अल्लाह का कुरान इंसान उसको सीखने के लिए वक्त नहीं निकालता, तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश नहीं करता, कहता है उम्र हो गई अब कैसे सीखेंगे। तो बड़ी उम्र में तो लोग बिजनेस सीख जाते हैं, कार सीख जाते हैं, बाइक सीख जाते हैं, मोबाइल सीख जाते हैं,
घर वालों को पूछो खाने में कोई नई चीज बनानी हो वैसे ही बन जाती है। ना ना ना, रेसिपी मालूम करनी पड़ती है, रेसिपी मालूम करे तो बन जाती है। क्या कोई ख्वाब देखे कि गाड़ी इस तरह चलाई जाती है तो क्या सुबह उठ के वो ड्राइविंग कर सकता है? फरमाया ना ना ना, उसके लिए ड्राइविंग सीखनी पड़ती है। अभी हमने कोई नया मशीन लिया, अब कैसे चलाना है वो तो सीखना पड़ेगा, सीखेंगे तो चलाना सीख जाएंगे। एक नए अंदाज का मिसाल के तौर पे मोबाइल निकला, हमें चलाना नहीं आता, और जिसको चलाना आता है उसके पास बैठेंगे तो मोबाइल चलाना सीख जाएंगे। तो जिनको अल्लाह का कुरान आता है, जो अच्छा अल्लाह का कुरान पढ़ते हैं, उनके पास बैठेंगे और सीखेंगे तो अल्लाह हमें कुरान भी सिखा देंगे। मेहनत तो असल चीज है, मेहनत करें, कोशिश करें। बिजनेस पर कैसी मेहनत करते हैं, मौत तक आखिरी दिन तक जाते हैं, खाने के लिए वक्त निकालते हैं, सोने के लिए वक्त निकालते हैं, बच्चों के लिए वक्त निकालते हैं, पोतों के लिए, नवासों के लिए वक्त निकालते हैं। जरा अल्लाह के कुरान के लिए वक्त निकाले, किसी अच्छे कारी साहब के पास बैठ के सीखे, या अपने घर में बुलाए किसी अच्छे कारी साहब को, उनके पास सीखे कुरान शरीफ। कुरान शरीफ तो मोहब्बत की जुबान से पढ़ना है। अभी हमारे यहां देखा हमने, एक चचा है, उनकी उम्र 70 के करीब होगी, वो रोजाना एक कारी साहब के पास सीखते हैं, माशाल्लाह अभी बहुत अच्छा कुरान पढ़ रहे हैं। हालांकि उन्होंने वही पढ़ा था, अलिफ बे ते से वही मजहूल सब पढ़ा था, लेकिन अभी वो 2-1 साल से पढ़ रहे हैं कारी साहब के पास। तो मैं तो उनका सुन के ताज्जुब में रह गया, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं माशाल्लाह, क्या बात है, उन्होंने अल्लाह के कुरान के लिए वक्त निकाला। हम इतना अच्छा नहीं पढ़ पा रहे, क्या बात है, हमने अल्लाह के कुरान के लिए वक्त नहीं निकाला। जो बचपन में पढ़ा था इसी तरह पढ़ते जा रहे हैं, बचपन में जिस तरह लोगों को नमाज पढ़ते देखा था इसी तरह नमाज पढ़ते जा रहे हैं। अरे अल्लाह के वास्ते जरा दिमाग लगाओ, जरा दुआ करो, जरा कोशिश करो, जरा मेहनत करो। ये कुरान तो अल्लाह की किताब है, बड़ी अजीम शान किताब है, सबसे अहम किताब है, ये किताबुल्लाह है, ये कलामुल्लाह है, ये अल्लाह का पैगाम है हमारे नाम। इसको समझना है, इसको मोहब्बत की जुबान से पढ़ना है, इसको सही पढ़ने की कोशिश करना है। और जो हाफिज कुरान है उनसे भी मैं कहना चाहता हूं कि किसी अच्छे कारी साहब को आप हदर सुनाइए, एक एक दो दो रुकू करके, और उनको कहें कि कारी साहब बिला झिझक आप मेरी गलती बताओ, फिर वो आपको गलती बताएंगे, आपको सिखाएंगे, तो इंशाल्लाह हम अच्छा कुरान पढ़ सकेंगे। तो जब वो बांग्लादेश का वो मंजर देखा मदरसे का, अल्लाह अकबर। उसके बाद असर के बाद तलबा में बात हुई, मैंने तलबा से कहा, भाई ये आंखें अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, आप तो माशाल्लाह ये 350 बच्चे, वो 50 नाबीना बच्चों को देखते ही रहते हो, तो आप तो अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। तो मेरे अजीजों, मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, थोड़ा सा अपने आप को भी और आप हजरात को भी एहसास दिलाना चाहता हूं कि आंखें अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, हम इसका गलत इस्तेमाल न करें। बदनजरी से बचने पर ईमान की हलावत देते हैं अल्लाह ताला, और बदनजरी करने पर इतने नाराज भी होते हैं। बदनजरी अल्लाह को बहुत नापसंद, बदनजरी एक बहुत बड़ा तबका अखबार में बदनजरी कर रहा है, दुकानों पर बदनजरी कर रहा है, मोबाइल में बदनजरी कर रहा है। अपने नजर की हिफाजत कीजिए, अल्लाह ताला मौजूद है हर जगह, हमें देखते हैं, हम अल्लाह की नजरों में हैं, हम अल्लाह के इल्म में हैं, अल्लाह ताला समीअ है, अल्लाह तबारक व ताला बसीर है, हमें अल्लाह के पास जाना है, इन आंखों से अल्लाह को देखना है। मिस्र की जामा मस्जिद बड़ी शानदार, वहां के मीनारे पर मुअज्जिन साहब अजान देने के लिए गए। अजान देने वालों का बहुत ऊंचा मकाम है, नमाज पढ़ाने वालों का बहुत ऊंचा मकाम है, हमें चाहिए कि हम मुअज्जिन की और इमाम की कदरदानी करें
और जरा यहां ये बता दूं कि मुअज्जिन और इमाम फरिश्ते नहीं होते, वो इंसानी है, उनसे भी गलती हो सकती है। उनकी गलतियों को ना देखें, उनकी खूबियों को देखें, अपने ऐब देखें, दूसरों की खूबियां देखें। मुंह देख लिया आईने में पर दाग न देखे सीने में, जी ऐसा लगाया जीने में कि मरने को मुसलमा भूल गया। यूं फरमाया कि अल्लाह जिससे मोहब्बत करते हैं उसे अपने ऐब नजर आते हैं, और अल्लाह जिससे नाराज होते हैं उसको दूसरों के ऐब नजर आते हैं। एक बहुत बड़ा तबका लोगों के ऐब देखता है। अरे तुम लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जिस तरह सोते वक्त तुम दुनिया वालों से गाफिल हो जाते हो। अगर कोई अल्लाह का खास ताल्लुक चाहता हो, उसको चाहिए कि वो लोगों के ऐब देखने से अंधा हो जाए, लोगों के बारे में बोलने से गूंगा हो जाए, लोगों के बारे में सुनने से, गलत बातें सुनने से बहरा हो जाए। अल्लाह इंशाल्लाह उसको अपना वली बना लेंगे। अल्लाह वाले किसी के ऐब नहीं देखते, वो सबसे ज्यादा अपने को हकीर समझते हैं, अपने को सबसे बड़ा गुनहगार और पापी समझते हैं, बाकी सबको अपने आप से बेहतर समझते हैं। तो हमें चाहिए हम सबको अपने आप से बेहतर समझें। अभी दुनिया में जितने भी इंसान है, फरिश्ता कोई नहीं है, गलतियों से पाक कोई नहीं है, हर एक के अंदर है, किसी में कम है किसी में ज्यादा है। जब मेरे अंदर भी गलती है तो मैं क्यों किसी दूसरे के ऐब देखूं? आंख की कीकी जो है, हमारी आंख की कीकी, वो सबको देखती है, अपने आप को ही नहीं देखती। इंसान को अपना थूका हुआ इतना बुरा नहीं लगता जितना दूसरों का थूका हुआ बुरा लगता है। ऐब देखते देखते तो जिंदगी गुजर गई, इसीलिए तो लोगों की बुराइयां हमारे दिल में आई, और लोगों की बुराइयां आई तो अल्लाह की मोहब्बत दिल से निकल गई। ए इंसान, तू किसी के ऐब को बेनकाब न कर, खुदा उसका हिसाब करेगा, तू उसका हिसाब न कर, उसका मामला अल्लाह के साथ है। हम देखो ना, हमने कितने गुनाह किए, हमारा क्या हाल चाल है। अल्लाह के वास्ते किसी की गीबत न करो, आंखों से गलत न देखो। वो मिस्र की जामा मस्जिद में मीनारे पर मुअज्जिन साहब अदान देने के लिए चढ़े, थोड़ी देर में नीचे उतर आए। क्या बात है, तब मीनारे पर चढ़े थे बहुत अच्छे काम के लिए, लेकिन ऊपर से बदनजरी कर ली, एक लड़की पर नजर पड़ गई, अल्लाह नाराज हो गए, अल्लाह नाराज हो गए। इतने अच्छे काम के लिए जा रहे हैं और बदनजरी, बदनजरी तो अल्लाह को बहुत नापसंद। वो नीचे उतरे, मालूम किया कि भाई ये लड़की कौन है, पता चला कि इनके अब्बा जो है ये ईसाई है। कहा, आप लोग कहां रहते हो, कहां से आए हो? बोला, गुज़िश्ता कल ही हम लोग यहां रहने के लिए आए। मुअज़्ज़िन साहब ने साफ साफ अर्ज कर दिया कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूं। उन्होंने कहा, शादी तो होगी लेकिन एक शर्त है, ईसाई बनना पड़ेगा। अब नजर इतनी खतरनाक चीज है, बद नजरी इतनी खतरनाक चीज है, नऊज़ु बिल्लाह। वो अजान, अब मुअज्जिन न बनने के लिए तैयार और ईसाई बनने के लिए तैयार हो गए। और अब ईसाई लोग तो कोई ईसाई बने तो जो मांगे वो दे देते हैं। तो उन्होंने कहा, ईसाई बन जाओ। मुअज्जिन साहब ने कहा कि ठीक, नऊज़ु बिल्लाह, मैं ईसाई बनता हूं। अब वो बाप उनको अपने घर लेकर जा रहे थे, चार पांच के कुछ कदम ही ऊपर चढ़े थे कि उनका पैर फिसला, नीचे गिरे, इंतकाल हो गया, और ईसाई होने की हालत में अल्लाह को प्यारे हो गए। ये कौन गया ईसाई होने की हालत में, जो अभी इतना बड़ा काम करने जा रहा था थोड़ी देर पहले, अजान देने, अजान देना बहुत ऊंचा काम है, लेकिन बदनजरी इतनी खतरनाक चीज है कि उनकी मौत कैसे आई आप वो देखें। और हम, आप, हम हमारी जिंदगी पर नजर डाले हैं, कितना न्यूज में बदनजरी। एक लड़की है, वो कुछ बता रही है, न्यूज बता रही है, और इंसान उसको गौर से देख रहा है, ये बदनजरी नहीं तो मुझे, वो क्या है मुझे वो बताइए। अखबार में बदनजरी, तस्वीरों में बदनजरी, मोबाइल में बदनजरी, दुकानों पर बदनजरी, सड़कों पर बदनजरी, और फिर कहीं घूमने की जगहों पर गए हो, तफरी की जगह पर, हिल स्टेशन पर गए हो, तो फिर क्या दीनदार घर की औरतें,
पौस से दीनदारी का पता तो तफरी की जगहों पर चलता है, मौत के वक्त चलता है, शादी के वक्त चलता है, अच्छे अच्छे लोगों का नोस्पीस उतर जाता है। क्या वहां अल्लाह नहीं देखता? क्या महाबलेश्वर में अल्लाह नहीं है? क्या सापुतारा में अल्लाह नहीं है? क्या शिमला में अल्लाह नहीं है? क्या मसूरी में अल्लाह नहीं है? क्या कश्मीर में अल्लाह नहीं है? क्या माउंट आबू में अल्लाह नहीं है? क्या स्विट्जरलैंड में अल्लाह नहीं है? हम क्यों घूमने की जगह पर अल्लाह को भूल जाते हो? हम क्यों अल्लाह को भूल जाते हैं घूमने की जगह पर? हमारी दीनी माओ बहने इतनी मेहनत से यहां पर्दा करती है, वहां जाकर क्यों उनका नोसपीस उतर जाता है? क्यों उनके बाल खुल जाते हैं? कहीं यहां तो थोड़ी ना कोई देख रहा है, हमारा ताल्लुक वाला कोई थोड़ी देख रहा है। अरे आप इनके लिए पर्दा करती थी, आप अल्लाह के लिए पर्दा करती थी। कितनी अहम चीज है पर्दा करना। आप कितना ऊंचा काम करती थी, अल्लाह और उसके रसूल को खुश करने का इतना अच्छा काम करती थी। जरा आप वहां चले गए, दो तीन दिन की खुशी के लिए कई सालों की खुशियों को आग लगा दिया। कितने लोग आपको देखकर बदनजरी करेंगे, तो इसका गुना वो बदनजरी करने वाले के सिर तो आएगा, आपके सर भी आएगा। आप जरिया बने। मुझे उम्मीद है कि आप लोग तो ऐसा नहीं करते होंगे, लेकिन मैं क्या करूं, ये एक दर्द था। आपको ना सुनाऊं तो किसको सुनाऊं, और आपके सामने ये दिल के दर्द न रखूं तो किसके सामने रखूं। अल्लाह के वास्ते गौर कीजिएगा। तो मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं, अच्छा रोजा रखे, रोजा भी हो, नजर की हिफाजत भी हो। बहुत से लोग माशाल्लाह रमजान में टीवी बंद कर देते हैं, बंद करना ही चाहिए, बल्कि घर से निकाल ही देना चाहिए। घर से भी टीवी निकालो, मोबाइल से भी टीवी निकालो। अगर हम लॉक में टीवी रख देंगे मोबाइल में, क्या अल्लाह नहीं देख रहे? क्या हम अल्लाह को धोखा दे सकते हैं? नऊज़ु बिल्ला, नहीं दे सकते। अल्लाह को नाराज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अपने घर से भी टीवी को निकालो और अपने मोबाइल से भी टीवी को निकालो। दिल और मोबाइल ये एकदम पाक और साफ होना चाहिए। दिल और मोबाइल एकदम पाक और साफ होना चाहिए। हमारे मोबाइल में क्या है अल्लाह को सब पता है। हम मोबाइल में क्या देखते हैं अल्लाह को सब पता है। हम मोबाइल में क्या करते हैं अल्लाह को सब पता है। ये मोबाइल का टुकड़ा, इसने दुनिया को तो हमारे करीब कर दिया है, लेकिन ये हमें अल्लाह की नजरों से गिरा गया है। कहीं ऐसा ना हो कि ये मोबाइल का टुकड़ा कहीं हमारी कब्र को जहन्नम का घड़ा ना बना दे। ये मोबाइल का टुकड़ा कहीं हमारी कब्र में सांप बिच्छू के आने का जरिया ना बन जाए। कहीं ऐसा ना हो आंखें बंद हो तो अफसोस ही अफसोस हो कि जिंदगी का बड़ा हिस्सा मोबाइल में गुजार दिया। एकाश तस्बीह में गुजारता, अल्लाह की याद में गुजारता। मोबाइल हमारा है, बेशक आपका मोबाइल तो आपका है, लेकिन आखिरत को बर्बाद करने के लिए तो नहीं है ना, टाइम पास के लिए तो नहीं है ना। नेट बहुत सस्ता है, वो 2 GB तो पूरी करनी होगी ना। वो 2 GB कहीं अल्लाह की नजर से ना गिरा दे, वो पूरी नहीं होगी तो कोई पूछने वाला नहीं है, और गलत उसका इस्तेमाल होगा तो खुदा के दरबार में जवाब देना पड़ेगा। ये उम्मत नेट पर फिदा हो गई, फजर ता आयशा सब कजा हो गई। मेरा अजीजो, पिछले जो गुनाह हुए सच्चे दिल से अल्लाह से माफी मांगो, आइंदा गुनाहों से बचने का पुख्ता इरादा और अजाइम करो, और ये तय करो कि इंशाल्लाह हम अल्लाह की नाफरमानी नहीं करेंगे। तो आग का एक तो जुबानी शुक्रिया है अल्हम्दुलिल्लाह कहना, हम लोग सब 3 मरतबा एकदम सच्चे दिल के साथ कहें के अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और आग का अमली शुक्रिया यह है कि हम आग से गलत न देखें, आग से अच्छी चीजों को देखें, अल्लाह के कुरान को देखें, माँ बाप को मोहब्बत की नजर से देखें, और जो है मक्का जाएं बैतुल्लाह को देखें, मदीना मुनव्वरा जाएं तो गुम्बद खजरा को देखें, और आसमान देखें, अल्लाह की कुदरत को देखें। आग का हम सही इस्तेमाल करें, आग का हम गलत इस्तेमाल न करें। आग काबू में आ जाएगी इंशाल्लाह गुनाहों से बचने में, हम गुनाहों से बचना हमारे लिए बहुत ही
आसान हो जाएगा। आज अक्सर लोगों की ये शिकायत है हम सबकी कि गुनाहों से बचना मुश्किल हो रहा है, क्या बात है। फरमाया आंख काबू में नहीं, जरा हिम्मत कीजिए, जरा इरादा कीजिए, जरा पुख्ता इरादा कीजिए। अल्लाह देख रहे हैं, अल्लाह से मदद मांग लीजिए और तय कर लीजिए कि अल्लाह जी अब मुझे गुनाह नहीं करना, अब मैं आपको नाराज नहीं करना चाहता, अब मैं आपकी नाफरमानी नहीं करना चाहता, इन आंखों से मुझे आपको देखना है, मैं इन आंखों को गंदा नहीं करना चाहता, मैं इन आंखों का अच्छा इस्तेमाल करना चाहता हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम लोग जो है आंखों का अच्छा इस्तेमाल करेंगे। और जो हमारी माए बहने कुछ अगर ऐसी हो जो नोज पीस न पहनती हो और बुरका सही माने में नहीं पहनती हो, उनसे ये आजिज कहना चाहता है पर्दे का एहतमाम करें, पर्दे का एहतमाम करें, पर्दे का एहतमाम करें, पर्दे का एहतमाम करें। मैं आपको क्या बताऊं, जब आपका इंतकाल होता है तो आपके घर वालों को पूछो, जब औरत को ले जाते हैं कब्रस्तान में, उसकी कब्र पर भी पर्दा किया जाता है, उसकी कब्र पर भी, कि उसकी मैयत पर, उसकी कफन पर भी किसी की नजर न पड़े। तो उसकी जिंदगी में उस पर किसकी न किसी की नजर पड़े, ये कैसे पसंद किया जा सकता है, शरीयत इसको कैसे बर्दाश्त कर सकती है। जब मरने के बाद नहीं चाहते कि उसके उस पर किसी की नजर पड़े। अल्लाह तबारक व ताला हमें आंखों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। इसको हम नॉर्मल न ले, ये ना कि वो देखा जाएगा, अभी बदनजरी करो देखा जाएगा, क्या कब्र में सांप बिच्छू आए तो देखा जाएगा, क्या कब्र जो है हमें धसेगी तो क्या वो देखा जाएगा, और कब्र में अजाब शुरू हो जाएगा तो क्या देखा जाएगा, हिसाब किताब के वक्त अल्लाह नाराज हो जाएगा क्या देखा जाएगा, ये देखा जाएगा देखा जाएगा करके कब तक हम अपनी आखिरत को बर्बाद करेंगे, कब तक शैतान को खुश करेंगे, कब तक अल्लाह को नाराज करेंगे। शरीयत ने जिनसे हमें पर्दा कर, जिनको देखने से मना किया, हमें चाहिए कि हम उसको न देखे, ना महरमों को देखने से बचे। मैं मर्द हजरात से भी कहना चाहता हूं, माओ बहनों से भी कहना चाहता हूं, और मैं अपने आप से भी कह रहा हूं, आप और आप लोगों से भी कह रहा हूं, हम तय करें कि इंशाल्लाह हम आंखों का जो है सही इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो अल्लाह से दुआ कर दिए कि अल्लाह मैं अच्छा रोजा रखना चाहता हूं कि मेरी आंखों का भी रोजा हो, यानी आंखें गलत न देखे, अल्लाह ताला हमें आंखों के सही इस्तेमाल करने की तौफीक और सआदत अता फरमाए। हाथ उठाए दुआ कर लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलआकिबतु लिलमुत्तकीन, या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क कुल्लिहिम, प्यारे अल्लाह रहीम मौला करीम आका। अल्लाह हमने बहुत गुनाह किए, क्या आंख की बात, क्या जुबान की बात, क्या कान की बात, क्या हाथ की बात, क्या पैर की बात। अल्लाह हम तो सर से लेके सर के बालों से पैर के नाखून तक गुनाहों में डूबे हुए हैं, गफलतों में डूबे हुए हैं। मेरा मालिक जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा आपको नाराज करते करते गफलत के साथ गुजर गया, गफलत में गुजरी है गड़ियां जिंदगानी की, गफलत में गुजरी है गड़ियां जिंदगानी की। मेरा मौला आज हमें अफसोस हो रहा है, आज हमें अफसोस हो रहा है, माफ कर दीजिए अल्लाह, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, हमारी सईआत को हसनात से मुबद्दल फरमा दीजिए। अल्लाह आज तक जो गुनाह हुए माफ फरमा, माफ फरमा, माफ फरमा। मोबाइल के सही इस्तेमाल की तौफीक अता फरमा, नजरें नीची करके चलने की तौफीक अता फरमा, मर्द हजरात को भी और माओ बहनों की भी नजरों की हिफाजत की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमारे यहाँ के नौजवान लोग, अल्लाह हम लोग तो इसको बहुत मामूली लेते हैं और नजर की हिफाजत का हमारे यहाँ कोई खास एहतमाम भी नहीं होता। अल्लाह हमें माफ कर दे, माफ कर दे। ए अल्लाह मुझे भी नजर की हिफाजत की तौफीक अता फरमा, जितने हजरात सुन रहे उनको भी नजर की हिफाजत की तौफीक अता फरमा, पूरी दुनिया वालों को नजर की हिफाजत की तौफीक अता फरमा। आंखों की हिफाजत ये कितनी अहम चीज है, मैं आपको क्या बताऊं। तो अभी पिछले जब मैं जाना हुआ था मक्का मुकर्रमा, एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, कहा मौलाना मैंने बदनजरी पर से बयाना शुरू किए कि बदनजरी से बचो, और ये पिछले एक साल में मेरी अचानक भी किसी औरत पर नजर नहीं पड़ी। अल्लाह अकबर कबीरा, ऐसे लोग जवान 34-36 साल की उम्र, ए अल्लाह अल्लाह हमें भी नजर की हिफाजत की तौफीक अता फरमा, ईमान की हलावत अता फरमा, अच्छा रोजा रखने की तौफीक अता फरमा, अच्छी तरावी पढ़ने की तौफीक अता फरमा, तेरे आशिकों जैसा रमजान गुजारने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह वो मोहसिन साहब वाला वाकया सुनकर तो डर लगती है, थोड़ी देर पहले इतना अच्छा काम करने गए और बदनजरी की वजह से एंड कितना खराब हो गया। अल्लाह अल्लाह कहीं ऐसा ना हो कि हमारा एंड खराब हो जाए।
ये अल्लाह माफ कर दे, जब हमारे दुनिया से जाने का वक्त आए हमें माफ कर देना, आपसे माफी मांगते अल्लाह माफी मांगते। वो दिन हमारे लिए खुशियों भरा दिन हो कि आप खुश हो और हमारे दिल में भी आपकी मुलाकात का शौक हो, हम आपकी मुलाकात के लिए मुश्ताक हो। अल्लाह अल्लाह नजर करम फरमा देना, कलीमा दे देना, आप खुश हो जाना, आप राजी हो जाना। अगर आप राजी हो जाएंगे हमारा काम बन जाएगा, और अगर आप नाराज हो जाएंगे हमारा काम बिगड़ जाएगा। मेरे मालिक आपकी एक नजर की बात है, हमारी जिंदगी का बेड़ा पार होने का सवाल है। पूरी दुनिया वालों को एक मोहब्बत की नजर से देख ले, सबको ईमान दे दे, सबको गुनाहों से बचा ले, सबको तकवा दे दे। तेरे खजाने में तो कोई कमी नहीं है, सबको तेरा वली बना ले, सबको तेरा वली बना ले। सारे इंसानों को और जिन्नातों को हिदायत दे दे, और उनकी कयामत तक की आने वाली नस्लों को हिदायत दे दे, और सबको अपने औलिया में शामिल फरमा ले, सबको तेरा फरमा बरदार बना दे। अल्लाह ये रमजान की बरकत से कोरोना वायरस के आप को खत्म फरमा दे, उम्मत के हाल पर रहम फरमा, दुनिया वालों के हाल पर रहम फरमा। पूरी दुनिया आज कोरोना वायरस की वजह से परेशान है। प्यारे अल्लाह तकरीबन मस्जिदें भी बंद है और हरमैन शरीफ़ेन में भी किसी को नहीं जाने दिया जाता, बहुत कम लोग हैं जो अंदर नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ऐसा लगता है कि आप नाराज हैं, हमें एहसास हो रहा मस्जिद के सुकून का एहसास हो रहा कि क्या सुकून था मस्जिद में। हमारी गलती हमने नाकदरी की, हमने नाकदरी की मस्जिद में। मस्जिद में मोबाइल में रिंगे बजी, और कई दफा ऐसा भी हुआ कि मोबाइल में गानों की रिंगे बजी मस्जिद में। हमने मस्जिद की नाकदरी की, शायद इस वजह से आप नाराज हो गए। मेरे मालिक आप नाराज ना हो, आप नाराज ना हो। मस्जिद से अजान की आवाज सुनते अल्लाह जो नमाज के अहतमाम वाले जो अजान की आवाज सुन के तड़प जाते थे और मस्जिद चले जाते थे, वो तो आज बहुत तड़पते हो। अल्लाह आप नाराज हो गए मेरे मालिक आप नाराज, और आपका नाराज होना बिल्कुल सही है, हमने काम भी तो ऐसे किए। लेकिन अल्लाह आपको हुजूर का वास्ता माफ कर दीजिए, आप नाराज ना हो। अल्लाह हमारी तरफ ना देखिए, हम बहुत बड़े गुनहगार हैं। हमारे नबी को देख लीजिए, आपको उनके ताइफ के सफर का वास्ता, आपको उनके खंदक के वो उसका वाकया, वो बदर में हमारे नबी के रोने का वाकया, वो हमारे नबी ने जो पेट पे दो पत्थर बांधे थे उसका आपको वास्ता। अल्लाह माफ कर दे, माफ कर दे मालिक, माफ फरमा अल्लाह, माफ कर दे अल्लाह। कितने लोग गुर्बत की वजह से परेशान हाल है, उनके पास खाने को कुछ नहीं, गरीबी है। अल्लाह मदद फरमा, गरीबों की मदद फरमा, गरीबों की। अल्लाह आप अपने खजाने गैब से नवाजी, अब तो अजीब हाल है, लोग दो रोटी देकर भी तस्वीर ले लेते। अल्लाह आप अपने खजाने के दरवाजे खोल दीजिए, पूरी दुनिया वालों पर आप रहम फरमा दीजिए, कोरोना वायरस के आजाब को खत्म फरमा दीजिए, पूरी दुनिया वालों को हिदायत अता फरमा दीजिए। अल्लाह आप शाबान खत्म होने को है, शाबान की जिंदगी गफलत में गुजर गई। मेरा मालिक अब हम अपना वक्त गफलत में नहीं गुजारना चाहते हैं, अब आपको नाराज नहीं करना चाहते हैं, अब आपसे सुलह करना चाहते हैं। अल्लाह गुनाह करते करते भी थक गए, आपकी नाफरमानी करते करते भी थक गए, और गफलत करते करते भी थक गए। मेरे मालिक माफ कर दे, सच्ची तौबा की तौफीक दे दे, हमारे पिछले गुनाहों को माफ फरमा, आइंदा गुनाहों से बचने का हम पुख्ता इरादा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। ए अल्लाह ये जब शाबान का महीना खत्म होने का हो और रमजान की आमद हो, ऐसे मौके पर हमारे बड़ों ने आपसे जो भलाई और खैर मांगी हो अल्लाह हमें और पूरी उम्मत को अता फरमा। जिन शुरूर और फितन से पना चाहिए उससे अल्लाह हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। अल्लाह आज की मजलिस को कबूल फरमा कर हमारे लिए आखिरत में नजात का जरिया फरमा। कहने सुनने में कुछ कमी ज्यादती गलती हो गई हो अपने फजल से माफ फरमा। बतौर खास आंखों की हिफाजत की तौफीक अता फरमा, और आंख से हमें बार बार अल्लाह जब हम आपके दरबार में आए हमें बार बार अल्लाह आप अपना दीदार अता फरमाना। अल्लाहुम्मा अग़फिर लना वली वालिदैना वली असातिज़तिना वली मशाइखिना वली अहबाबिना वली अस्दिकाइना वली ज़ुमलाइना वली जमीउल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात الأحياء منهم والأموات صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
इंशाल्लाह अगर आइंदा कल से जो रमजान शुरू हो गया चांद नजर आ गया आइंदा कल, तो फिर मजलिस जो है 10:30 बजे होगी और रमजान का जो पूरे रमजान का टाइम टेबल जो रहेगा वो ये है कि दोपहर की जो मजलिस होगी मस्तूरात की वो 3 से 3:30 बजे तक होगी इंशाल्लाह, और रात में जो मजलिस होगी वो 10 बजे नहीं होगी, 10:30 बजे शुरू होगी इंशाल्लाह, 10:30 बजे। आप हजरात से गुजारिश है सुनने की कोशिश करें और लोगों को भी सुनने की दावत दें, अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो आइंदा कल अगर चांद नजर आ गया तो 10:30 को मजलिस शुरू होगी, और अगर चांद नजर नहीं आया तो जो है इंशाल्लाह 10 बजे मजलिस होगी। आप हजरात से दुआओं की गुजारिश है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।